तुमने कभी सोचा है आखिर क्यों मिलियनेयर्स लैम्बोर्गिनी परचेज करते हैं बट बिलियनेयर्स फरारी? लैम्बोर्गिनी फ्लैशी डिजाइन, लाउड एग्जॉस्ट और अग्रेसिव स्टाइलिंग की वजह से अटेंशन ग्रैब करती है। रोड पर निकलो तो तुरंत सबकी नजर घूम जाती है। इसीलिए जो लोग शो ऑफ और इंस्टेंट थ्रिल चाहते हैं वो लैम्बोर्गिनी ले लेते हैं। बट फरारी एकदम ऑपोजिट है। लिमिटेड प्रोडक्शन, सिर्फ 10,000 कार्स एक साल में, डायरेक्ट परचेज ऑप्शन नहीं। ब्रांड खुद चूज करती है किसको कार देनी है। जैसे ला फरारी $1.5 मिलियन में लॉन्च हुई थी और सिर्फ 3 साल में 4 मिलियन से ऊपर रीसेल हो गई। ऊपर से फरारी की फॉर्मूला 1 टीम और अनमैच्ड ब्रांड वैल्यू उसे और एक्सक्लूसिव बनाती है।